हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। तो ये आज मैं आपको दिखाऊंगा कि हमारे बारिश के ना आने की वजह से पेड़ कैसे मतलब इतने हरे भरे हो गए थे जब बारिश आती है। और अब बारिश नहीं आती है तो पेड़ पौधे सब सूख गए हैं हमारे। देखिए ये छुई मुई के हैं, ये छूते और इन पे फूल भी हैं। ये देखिए अच्छे अच्छे फुलानी छुई मुई के पौधे भी लगा रखे हमने। ये छूते ही देखिए ये बंद हो जाता है छूते ही। देखिए ये देखिए तो हमारे पेड़ पौधों को पानी नहीं मिल रहा है। वैसे तो हम देते हैं लेकिन पौधों को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है बारिश की, क्योंकि उनको ग्रो करने के लिए सनलाइट चाहिए होती है और बारिश चाहिए होती है। यहाँ पे एलोवेरा का पौधा है, देख सकते हैं, बहुत अच्छा होता है बालों के लिए। और हमारे बहुत तुलसी है, मतलब 3-4 तुलसी है। ये एक पौधा है जिसमें चंपा के फूल आते हैं। चंपा मतलब हरे, पीले और सफ़ेद यानी कि दोनों। ये चंपा के फूल आते थे लेकिन अब इसकी टहनियाँ बढ़ गई हैं, पत्ते इतने आते हैं कि मतलब पौधा दिखता भी नहीं। आपको देख रहे होंगे इतने सारे पत्ते हैं, पौधा दिख भी नहीं रहा है। ये हमारे कड़ी पत्ता है जो आप देख रहे हैं, ये वाला इस साइड में जो आप देख रहे हैं ये वाला। हाँ ये हमारा कड़ी पत्ता है। और अजवाइन के भी पत्ते हैं हमारे। ये देखिए यहाँ पे एक और वाइट फूल आ रहे हैं, ये शिव जी को चढ़ते हैं। यहाँ पे भी एक तुलसी है और ये वाइट फूल है, शिव जी को चढ़ते हैं। ये शिवरात्रि को चढ़ाए थे मैंने यहाँ पे। देखिए बहुत सारे पौधे हैं हमारे। और ये है मनी प्लांट, ये भी थोड़ा सा नीचे गिर रहा है, इसकी बेल जो है नीचे गिर रही है क्योंकि इनको सपोर्ट की ज़रूरत होती है ये, तो इसलिए ये नीचे उनको पानी नहीं मिलता है, इसलिए ये ऐसे। देखिए ये ऐसे